बदलते मौसम में होने वाली समस्या जैसे सर्दी, खांसी और गले के दर्द से अगर आप परेशान हैं, तो आपको एक ऐसे पत्ते के बारे में बता रहे हैं जिसे पानी में उबालकर पीने से सर्दी, खांसी जैसी समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। इसका सेवन करने से हमारे शरीर में होने वाली बीमारियों से आप रोक सकते हैं। इससे आपका इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होता है। इसका नियमित सेवन करने से हम वायरल फीवर, बॉडी पेन जैसी समस्या से निजात पा सकते हैं। इन सब समस्याओं से निजात पाने के लिए गोलोई का पत्ता बहुत ही कारगर है। इसे पानी में उबालकर पिया करिए।